अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के खुसूसी एलची टॉम बाराक के मुताबिक शाम में इसराइल की एक फजाई हमले ने तुर्की और इसराइल के दरमियान बराह रास्त फौजी तसादुम का खतरा पैदा कर दिया था। टॉम बाराक के मुताबिक इसराइल को खुफिया मालूमात मिली थी कि तुर्किया मुमकिन तौर पर शाम के एक फौजी अड्डे पर अपने अस्करी असासे मुंतकिल कर रहा है। वाशिंगटन ने इन मालूमात की जांच की और तस्दीक की कि तुर्की ऐसा कोई इकदाम नहीं कर रहा था। उनके मुताबिक खदशात से मुतालिक सिफारती राब्ता किया गया और शाम के वज़ीर ख़ारजा और मोसाद के सरबराह के दरमियान तकरीबन 2 घंटे तक पसे पर्दा बातचीत भी हुई, जिससे शाम को तवक्को थी कि मामला सिफारती ज़राए से हल हो जाएगा।